हरे कृष्णा। सो आई वेलकम ऑल ऑफ यू फॉर दिस सेशन। सो फर्स्ट आई विल डू अ शॉर्ट प्रेयर एंड देन आई विल स्टार्ट द सेशन। ओम अज्ञानतिमानंदस्य ज्ञानांजनशलाकाय चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः संस्थापितं येन भूतले। ओके सो एवरीबडी इज एबल टू सी माई स्क्रीन। Sanjeet यस प्रभु। इति या एंड मीन वाइल यू ऑल कैन राइट योर नेम एंड हाउ मेनी राउंड्स यू आर चैंटिंग एवरी डे इन द चैट। सो दैट विल बी टेकन एज अ फर्स्ट अटेंडेंस एंड देन आई विल स्पीक समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट वेरी फैक्चुअल फॉर नेक्स्ट 20 मिनट्स एंड देन विल चैंट टू राउंड्स ऑफ हरे कृष्ण महामंत्र एंड देन यू कैन गिव अ सेकेंड अटेंडेंस। ठीक है। दिस विल द फॉर्मेट ऑफ टूडेज एम एम सी। सो यू कैन प्लीज राइट योर नेम and how many rounds of chanting in the chat, everyone? Yes. And Nikhar, since you are very new, this is your first session, so it might be a little bit high for you, or maybe because you're not attending any basic session. So let's see, you can give a feedback at the last, and you can register for the Bhagavad Gita course, which happens on Sunday, every Sunday morning 10 to 12. So I will send you the link. You can write in the chat your mobile number. So I will send you the link for that. You can register for that. That will help you to understand much better. ठीक है निकर? Yes sir, ठीक है sir. Okay. So everybody has given their attendance. Rahul, Shovik, Sanjeet, 2 rounds. Devajyoti, 2 rounds. Okay. Others? Only 4 of you are present today. Okay, Sharad, 4 rounds. Okay, quickly guys, you can quickly give and we can start. Okay, then. So this will be taken as the first attendance. So if you have not written the chat, please write your name and how many rounds you're chanting. So you can see there in my screen. Today I'll be discussing a very important shloka, a very important text, Srimad Bhagavatam, 7th canto, 6th chapter, text number 3. Okay, so this goes like this: Sukham Anindriyam Anindrakam Daitya Deha Yogena Dehinam Sarvatra Labhyate Daivad Yata Dukham Ayatnatha. Okay. So this is the shloka, and can someone read the translation which is there on the screen? Anyone? Quickly. Can you read the translation? Yes. Prahlad Maharaja continued, "My dear friends, born of demoniac families, the happiness perceived with the reference to the sense objects by contract. By contact with the body can be obtained in any form of life. According to one's past fruitive activities, such happiness is automatically obtained without endeavor, just as we obtain distress." Correct. So I will explain you this shloka now. Okay. So dekhiye, I'll tell you one very amazing story. And after the story, I will ask you one question. So you think for some time, maybe take some time, 15-30 seconds and you have to answer, okay? So, यहाँ पर प्रहलाद महाराज क्या बोल रहे हैं कि माई डियर फ्रेंड्स, तो प्रहलाद महाराज वॉज बॉर्न इन अ डिमोनिक फैमिली एंड द स्कूल वेर यूज टू गो एंड द लोकेलिटी वेर यूज टू लिव ऑल वेर डिमन. सो इज सेइंग माई डियर डिमोनिक फ्रेंड्स, द हैप्पीनेस परसीव्ड विद रेफरेंस टू द सेंस ऑब्जेक्ट बाय कॉन्टैक्ट विद द बॉडी कैन बी ऑब्टेंड इन एनी फॉर्म ऑफ लाइफ. कोई भी लाइफ के फॉर्म में यू कैन परसीव दैट हैप्पीनेस अकॉर्डिंग टू वंस पास्ट फ्रूटिव एक्टिविटीज. आपके पिछले जन्मों के कर्म के अनुसार आपको आपका हैप्पीनेस और डिस्ट्रेस डिसाइड किया जाएगा. ठीक है. सो दिस इज व्हाट ही इज सेइंग. सो आई लिटिल बिट एक्सप्लेन इट मोर इन डिटेल. सो एक बहुत ही बढ़िया दिलचस्प कहानी आपको सुनाऊंगा. यू हैव टू आंसर द क्वेश्चन. ओके, सो एवरीबडी इज रेडी टू हियर? यस, शैल आई से द स्टोरी? एक बार क्या हुआ था, देर वॉज वन पर्सन. ये स्टोरी प्रभुपाद जी ने बोली थी.
in one of his very interesting sessions. So I'm just repeating that, okay? So ek bar kya hua tha? There was one man, he was suffering from leprosy. Leprosy is very terrible means disease. Aapka pura naak gal jayega, your fingers means it will start melting and it is very painful situation. He was suffering a lot from leprosy, or he was on the bed only. He cannot walk properly by his own. He wanted some support, but fortunately, this man had a very chaste wife. Okay, pati vrata ki ekdam dharm patni, jo pati ka bahut seva karti thi. Very chaste wife. So this his wife, she used to उनका रोज सेवा करना, उनको खाना देना, पिलाना, सुलाना, सब कुछ, एवरीथिंग, टॉयलेट बाथरूम से लेके एवरीथिंग शी यूज्ड टू टेक केयर वेरी नाइसली. ओके, वन ऑफ द आइडियल वाइफ यू कैन से. शी वाज डूइंग लाइक दैट सर्विस फॉर हर हस्बैंड. तो उन्होंने देखा कि मैं इतना सेवा कर रही हूँ मेरे पति का, पर मेरे पति खुश नहीं लग रहे हैं. शी इज नॉट हैप्पी विथ माई सर्विस. सो क्या बात हो सकती है? सो शी वेंट एंड आस्क्ड दैट आप थोड़े उदास उदास लग रहे हैं. So what is the thing? Why are you so much sad? What happened? I'm serving everything so nicely. I'm doing everything for you. Is there anything that I'm missing or you want to improve? So whenever no, you are doing everything nice. It is my my misfortune that I'm having this lusty desire. I'm having this lusty desire that this person suffering from leprosy, he wanted to go to a prostitute. Okay. So that was his lusty desire. So very shocking actually, that even after suffering so much, even after he's bedridden, he had like that desire. So then, because the wife was very chaste, so she tried to arrange that. So in maybe a few weeks back, maybe 3-4 weeks back, I have told you the pastime of Haridas Thakur and how he was Laksha Hira tried to abuse him. And how he converted Laksha Hira into a saintly person, and how everybody were respecting him, how he had sense control, right? I think you might remember this thing. I have told the pastime there in that session. So same thing. So this Laksha Hira, she was one of the top prostitutes. Okay. So what happened? If you want to go and meet her, then you have to accumulate a wealth of like 1,000 small pieces of diamonds. Okay, that much wealth you have to accumulate if you have to go and meet that prostitute. Okay, so now this chaste wife, उन्हें बहुत मेहनत किया, मतलब बहुत जुगाड़ किया यहाँ वहाँ से, मेहनत करके, कर्जा लेके, कैसे तो करके, I have to satisfy my husband desire. So इतना मेहनत करके, she brought everything. She brought those worth of diamonds. Okay, you're all there with me, right, everyone? Yes. Hare Krishna. Yes, ma'am. Okay. Is there some background sound coming, or it is sound is clear from my side? Just a minute, guys. Huh? Okay, so she did everything, collected everything, collected that wealth, and फिर उनके husband को एक टोकरी में मतलब डाल के पीठ पे लेके she went towards that prostitute and she left her husband at the gate of Laksha Hira. Okay, now husband went to that place, वहाँ पर है. तो this Laksha Hira, उन्होंने क्या किया, बहुत अच्छे अच्छे पकवान बनाए, very delicious preparations she made. तो उन्होंने क्या किया कि सबसे पहले पराठे ले लिए, पराठे और दही. तो एक क्या बोलते हैं, लोहे का प्लेट में कुछ पराठे डाल दिए और एक उनके पास सोने का प्लेट भी था, उसमें ही पराठे डाल दिए, ठीक है, और दोनों प्लेट लाके उनके सामने रख दिया. तो वो खाए अच्छे से, दैट पर्सन, लेप्रेसी पर्सन सफरिंग, ही एट इट. Then next delicious item she brought is biryani. Biryani bhi khilai, ek lohe ke plate mein aur ek sone ke plate mein unko khilaya. He ate that also.
देन वॉज अ टाइम फॉर डेजर्ट, सो डेजर्ट भी खिलाया, गुलाब जामुन ला के एक सोने के कटोरे में और एक लोहे के कटोरे में ला के रख दिया, उनने खाया. सो नाउ दिस पर्सन सफरिंग फ्रॉम लेप्रेसी, ही आस्क्ड अ क्वेश्चन टू हर की आप मुझे ये सेम चीज है पर दो अलग अलग प्लेट्स में क्यों दे रही है? यू कैन जस्ट गिव मी इन वन प्लेट इटसेल्फ, राइट? व्हाई आर यू गिविंग दिस थिंग्स इन टू डिफरेंट प्लेट्स? तभी लक्ष्य हीरा आस्क वन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टू दैट पर्सन सफरिंग फ्रॉम द लेप्रेसी. ओके, दिस प्रोस्टिट्यूट लक्ष्य हीरा आस्क दैट क्वेश्चन. ओके, एंड नाउ आई टेल दैट क्वेश्चन एंड यू हैव टू आंसर दैट क्वेश्चन. ओके, सो इफ यू आंसर दैट क्वेश्चन मीन्स यू हैव रियली अंडरस्टूड द जिस्ट ऑफ दिस श्लोक अबाउट प्रभुपाद इज सेइंग ओवर हियर. ठीक है, बस लक्ष्य हीरा ने बोला कि मैंने आपको पराठे ला के दिए लोहे के प्लेट में और सोने के प्लेट में, तो दोनों प्लेट में जो पराठे थे क्या उसमें कोई टेस्ट में डिफरेंस था क्या? उन्होंने बोला नहीं, टेस्ट में तो डिफरेंस नहीं था. फिर मैंने आपको बिरयानी ला के दी सोने के प्लेट में लोहे के प्लेट में, तो उसमें क्या डिफरेंस था क्या दोनों में? तो बोला नहीं, डिफरेंस तो नहीं था. फिर मैंने आपको गुलाब जामुन ला के दिया सोने के कटोरे में लोहे के कटोरे में, सो दोनों में आपने गुलाब जामुन खाए, डिफरेंस था? नहीं था. तो फिर आप यहाँ पर क्यों आए? क्वेश्चन मार्क. ओके, सो दिस वॉज द क्वेश्चन सी आस्क्ड. सो वॉट डिड यू अंडरस्टैंड फ्रॉम दिस? वाई डिड यू कम हियर देन? लक्ष्य हीरा द प्रोस्टिट्यूट आस्क दिस क्वेश्चन टू दैट मैन सफरिंग फ्रॉम लेप्रेसी. ओके, सो यू हैव 15 to 30 seconds ऑफ टाइम. थिंक एंड टेल, वॉट डिड यू अंडरस्टैंड फ्रॉम दिस? Yes, कैन टेक एनी गैस, गैस ले सकते हो, आई कैन थिंक एंड से. आपको क्वेश्चन समझ में आया, राइट? व्हाट यू अंडरस्टैंड द स्टोरी एक्चुअली व्हाट हैपेंड? इट इज क्लियर, राइट एवरीवन? यस शरद, संजीत, देवज्योति, स्टोरी समझ में आया आपको? और एंड में जो क्वेश्चन पूछा उन्होंने, ओके ओके, सो कैन से द आंसर देन? द क्वेश्चन सी आज देन, व्हाई डिड यू कम हियर? एनी गैस, एनीवन? यस, 10 more seconds गाइस, क्विकली, एनी गैस? Anyone who can answer this question is like very intelligent. You can understand from that. Okay, time up. So I'll only say. So listen very carefully. Okay, this question of this Debojit is saying there is no difference between the soul and the body. No, it's wrong answer. It's not like that. What was the exact thing? There will be no difference of the soul for the body. Okay, no difference of soul for the body. Okay, almost there, Devojyoti. You understood it. Okay, very nice. So, yeah. So now she brought all these delicious items in different dishes. Okay, but the taste was the same. So what she's trying to tell to that person over here is that the taste of the pleasure of sex, that is also same. In the body of your wife and in my body. Okay. Then why did you endeavor so much? हजार हीरो का कलेक्टर कलेक्शन करना, उतना मेहनत करना. Why do you have to endeavor so much to come here when you can get the same taste, the same pleasure with your wife also? Okay. So that is what is very important for us to understand here. Okay. There is no difference in the taste, then why did you come over here? Okay. So this taste of sex life, what she was trying to explain from here is that it is same in different bodies. In the body of his wife, in the body of that Lakshya hero also. Similarly, it is same in the bodies of hogs, dogs, cats, mammals, and different animals. Okay.
it just requires two bodies to unite. So it doesn't mean that we have human body, हमारे पास इंसान इंसान का शरीर है, so that we can enjoy it more better. No, the taste is the same even in the nasty body, sewer के body में भी same enjoyment है, and it is the same in the body of human being also. The same. Then why are you uselessly endeavoring for it? Okay. जैसे कि simple देखिए, you don't invite miseries. मैं पहले भी last session में बात आपको बोला था, right? You don't, क्या आप कभी letter लिखते हैं कि miseries, sadness, sorrow, please मेरे life में आ जाइए, कोरोना वायरस प्लीज मेरे लाइफ में आ जाइए, कभी लिखते नहीं, राइट? ऑटोमेटिकली दे कम, ऑटोमेटिकली मिजरीज कम इन योर लाइफ. सिमिलरली हैप्पीनेस विल आल्सो कम इन योर लाइफ. दैट इज व्हाट दिस श्लोक प्रभुपाद इज सेइंग, प्रहलाद महाराज इज सेइंग एक्चुअली. हैप्पीनेस विल आल्सो कम इन योर लाइफ इन द सेम वे. यू डोंट हैव टू डू सम एक्स्ट्रा एंडेवर फॉर दैट. इट इज ऑल देयर डिपेंडिंग बेस्ड ऑन योर कर्मा. वॉट कर्मा यू हैव डन इन योर पास्ट लाइफ, दैट रिजल्ट, दैट डेस्टिनी इज ऑलरेडी defined, and that is what you will be getting. Okay, so no need to put more endeavors. Gadho ke jaise kaam karne ka zarurat nahi hai, just for getting the same taste. Okay, this is what is trying to explain over there, because the only business of our human life is that we should utilize it to revive our lost loving relationship with Supreme Personality of Godhead, Shri Krishna. That is the main purpose of human life. Okay, and that we can do by connecting to Krishna, by remembering Krishna, by chanting his name, by chanting the Hare Krishna Maha Mantra, by reading Bhagavad Gita and Bhagavatam, and accumulating that knowledge, applying that knowledge in our life, that we are not these bodies, we are spirit soul. That you have to understand. Material happiness, material distress, jo sukh hai, dukh hai, it came as soon as we accepted this material body. एक्चुअली हम लोग जो है ना, वी आर ऑल पार्ट एंड पार्सल ऑफ कृष्णा, भगवान के अंश है. बट द डे हम कृष्णा से मुंह फेर लिया, वी जलन होने लगा भगवान से, फ्रॉम दैट पर्टिकुलर डे वी एक्सेप्ट दिस मेटेरियल बॉडी, एंड दिस बॉडी इज द कॉज ऑफ डिजीज, नथिंग एल्स. दैट वी हैव टू अंडरस्टैंड. सो वी कैनॉट अवॉइड हैप्पीनेस और डिस्ट्रेस इन एनी सर्कमस्टेंसेज. दिस वर्ल्ड, दिस बॉडी इज कंप्लीटली ऑफ डुअलिटी. We'll get happiness, we'll get distress. There is no like continuous happiness hi milega, continuous distress hi milega, dukhi milega, not like that. If happiness has come, then sorrow will also come in your life. Okay. But the best use of human life, therefore, lies in reviving our lost living relationship with Supreme Personality of Godhead, Krishna. That is the main motto that we have to understand. Jaise ki, agar ek, this is very important thing to try to understand, okay. इफ अ पर्सन हैज गॉट फीवर, ओके, एक इंसान को फीवर हुआ है, हाँ, सो डज इट मीन दैट दैट पर्सन कैनॉट लिव विदाउट फीवर? नो, फीवर इज अ डिजीज, एंड फीवरलेसनेस इज नॉर्मल कंडीशन, राइट? कुछ टाइम पहले शोविक मुझे बोल रहे थे 102 फीवर हुआ है प्रभु, मुझे बहुत प्रॉब्लम हो रहा है. सो दैट फीवर इज अ डिजीज, दैट इज नॉट नॉर्मल. नॉट हैविंग फीवर इज नॉर्मल, isn't it? So similarly, in the same way, we are part and parcel of Krishna. We are spirit soul. That is normal. And we have got this body. This body is not normal. That you have to understand. Okay. Getting this body and suffering over here, struggling over here, day and night. 25 साल के उम्र तक पढ़ाई करो, competitive exam pass करो, उसके बाद job में जाओ, वहाँ पर भी continuous pressure. काम करो, देन गेट इन टू यू हैव रेस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ फैमिली, टेक केयर करो, पूरा इतना स्ट्रगल. दिस इज नॉट नॉर्मल, दिस इज अ डिजीज कंडीशन ऑफ लाइफ. नॉर्मल इज दैट वी आर स्पिरिट सोल. दिस पार्ट वी हैव टू अंडरस्टैंड. ओके, दिस इज एक्चुअली नॉर्मल. फीवर इज नॉट नॉर्मल, फीवरलेसनेस इज नॉर्मल. सो हायर टेस्ट इज ओनली देयर इन कृष्णा कॉन्शियसनेस. ओके, इफ यू आर नॉट chanting regularly Hare Krishna Maha Mantra, if you're not reading Bhagavad Gita for at least 20 minutes per day, if you're not doing this, you cannot taste that something higher happiness. That you cannot taste unless you take this medicine and remove your disease. If you're not practicing Krishna consciousness, if you're not chanting, then you will be having the same disease continually, tasting the same thing in different bodies.
बॉडी चेंज करते जाओगे, अभी इंसान का शरीर है, फिर अगला में कुत्ते का शरीर, बिल्ली का शरीर, सेम यू आर ट्राइंग टू क्या बोलते हैं, टेस्ट द सेम थिंग इन डिफरेंट बॉडीज. दैट इज वॉट वी आर डूइंग फ्रॉम पास्ट सो मेनी लाइफ टाइम्स, करोड़ों करोड़ों जन्मों से यही तो चीज कर रहे हैं, सेम चीज को डिफरेंट डिफरेंट बॉडीज में टेस्ट करने का प्रयास कर रहे हैं. दैट्स व्हाई वी आर नॉट सेटिस्फाइड, दैट्स व्हाई वी आर चेंजिंग द बॉडी. ह्यूमन लाइफ में यू हैव गॉट वन अपॉर्चुनिटी टू गेट आउट ऑफ दिस साइकिल ऑफ बर्थ एंड डेथ, यहां से निकलने का एक मौका मिला है. अभी वो मौका मिला है, आप जवान है, अभी खून गर्म है, एनर्जी है बॉडी में, एंड इन दिस टाइम यू हैव गॉट दिस अपॉर्चुनिटी. सो प्लीज डोंट वेस्ट दिस अपॉर्चुनिटी. दिस इज वॉट प्रहलाद महाराज इज ट्राइंग टू से टू हिज फ्रेंड्स. एंड फॉर्चुनेटली वी हैव ऑल्सो कम इन द यंग एज ओनली इन दिस वॉट यू से कृष्ण कॉन्शियसनेस टू प्रैक्टिस भागवत गीता रीड करना, भगवान को याद करना, यंग एज में हमको अपॉर्चुनिटी मिला है. सो वी शुड नॉट लूज दैट. एक लाइफ का गोल है, दैट गोल इज दैट वी वॉन्ट टू गो बैक टू कृष्णा. नाउ यू से मी जेन्युइनली, आप लोग मुझे बताइए, डू यू वॉन्ट टू अगेन गो टू क्लास नंबर 1 एंड अगेन लर्न ए बी सी डी? अगेन डू यू वॉन्ट टू गो टू क्लास नंबर 10 और 10th का बोर्ड एग्जाम क्लियर करना है, 12th का बोर्ड एग्जाम क्लियर करना है, अगेन कॉम्पिटिटिव एग्जाम? नो बडी वॉन्ट्स टू डू दैट. ह्यूमन लाइफ में फिर से रिपीट करने में इतना प्रॉब्लम हो रहा है, देन सोचिए व्हेन 84 लाख स्पीशीज में आपको रिपीट फिर से करना पड़ेगा, कुत्ता बिल्ली कॉकरोच गंदे से गंदा जीव बनने बन के इतना सफरिंग करना पड़ेगा, हु वुड लाइक दैट? नोबडी वुड लाइक, बिकॉज दे डोंट हैव इंटेलिजेंस, द लोअर स्पीशीज. बट यू हैव गॉट इंटेलिजेंस, ह्यूमन फॉर्म ऑफ लाइफ. यू कैन चैंट हरे कृष्णा, यू कैन अंडरस्टैंड भागवत गीता, दे कांट डू दैट. यू कैन एलिवेट योर सेल्फ एंड यू कैन एस्केप, यू कैन कम आउट ऑफ दिस साइकिल ऑफ बर्थ एंड डेथ एंड डायरेक्टली गेट एन एटर्नल बॉडी, गेट रिड ऑफ द फीवर, कम बैक टू द नॉर्मल पोजिशन, फीवरलेसनेस, दैट इज सोल, स्पिरिट सोल. ओके, दिस इज वॉट यू हैव टू डू. यू हैव टू सेट अ गोल इन योर लाइफ. जैसे कि मेरा बचपन तो मुंबई में ही गुजरा था, सो इन मुंबई एंड थाने दैट प्लेसेज यू हैव टू ट्रेवल एवरी ईयर लोकल ट्रेन ओनली. लोकल ट्रेन इज लाइफ लाइन ऑफ मुंबई. सो लोकल ट्रेन में सिंपल देखिए चीज क्या है, वेन द ट्रेन कम्स एंड यू वॉन्ट टू गो एंड हैव अ सीट, ओके, एवरीबडी इज देयर फ्रॉम बोथ द साइड्स, पीपल जस्ट गो इन एंड दे वॉन्ट टू हैव अ सीट. सो यू हैव टू लाइक फोकस दैट, ओके आई वॉन्ट टू गो एंड इन दैट प्लेस आई वॉन्ट टू टेक अ सीट. ओके, उसका नहीं है तो उसके बाजू में, तो उसके बाजू में बस, इन दैट प्लेस आई वॉन्ट टू गो एंड सीट. एज सुन एज यू एंटर द डोर ऑफ द ट्रेन, डायरेक्टली रन टूवर्ड दैट प्लेस, वहां पर जाके बैठ जाओ बस. ऐसा नहीं कि अंदर गए फिर यहाँ वहाँ हाथ मारा, यहाँ नहीं गया, यहाँ गया, वहाँ गया, वहाँ, कुछ नहीं मिला, बस फिर वहीं पर खड़े रहे पकड़ के. नॉट लाइक दैट. ओके, दैट इज वॉट एवरीबडी इज डूइंग, एंडेवरिंग सो मच. यहाँ पे एंडेवर किया, वहां पे एंडेवर किया, सेम चीज के लिए एंडेवर कर रहे, गोल फिक्स नहीं लाइफ में. स्टूडेंट लाइफ में अभी आप लोग में से कुछ लोग इंजीनियर्स है, कुछ लोग कुछ और पढ़ाई कर रहे, तो गोल फिक्स करो कि ओके आई वॉन्ट टू डू दिस थिंग, आई वॉन्ट टू गेट दिस मीन्स आफ्टर महाज इंजीनियरिंग आई डू दिस थिंग, उसके हिसाब से पढ़ाई करो. फर्स्ट ईयर में आते ही एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, हैकाथॉन में रजिस्टर कर लिया, ये वो कर लिया. सेकेंड ईयर में आते ही कुछ कैट का प्रिपरेशन करने लगे, गेट का प्रिपरेशन करने, अभी से सब कुछ ये वो करने लगे, एकेडमिक्स को छोड़ दिया, दैट्स ऑल, एवरीथिंग इज गॉन. सब जगह पे हाथ मारा, कुछ नहीं मिला. सेम थिंग इन वर्किंग लाइफ, जितना काम है उतना ही काम कीजिए. इफ यू डू सम एक्स्ट्रा एंडेवर, ज्यादा 4 घंटे और एक्स्ट्रा काम करेंगे प्रमोशन के लिए, दैट विल नॉट गिव यू एनी हैप्पीनेस, ठीक है, इट विल गिव सफरिंग ओनली, और उतना ही पैसा मिलेगा. इट इज ऑल प्रीडिस्टाइंड कि हाउ मच यू विल गेट, ऑल रिटन इन योर डेस्टिनी फ्रॉम योर पास्ट कर्मा, हाउ मच यू विल गेट. सो नो नीड टू पुट एक्स्ट्रा एंडेवर, दैट इज वॉट प्रहलाद महाराज इज सेइंग ओवर हियर. नो नीड टू पुट एक्स्ट्रा एंडेवर फॉर गेटिंग हैप्पीनेस, बिकॉज इट विल कम इन योर लाइफ एज डिस्ट्रेस विल कम इन योर लाइफ, द सेम थिंग. सो इंस्टेड ऑफ पुटिंग एक्स्ट्रा एंडेवर फॉर देयर, यू यूटिलाइज योर ह्यूमन फॉर्म ऑफ लाइफ for remembering Krishna, from getting out of this terrible suffering of human, what you say, of the birth and death. Okay, so we have to see our consciousness and rectify our consciousness to get a higher taste, and it is possible only in human life, because humans can only understand the scriptures, they can only chant Hare Krishna. So Prahlad Maharaj is saying, you have got the opportunity, so please don't waste this opportunity. Opportunity mila hai, usko waste mat karo. It is knocking your door, open the door and grab the opportunity.
ठीक है एवरीवन, सो आई रिक्वेस्ट एवरीवन दैट हाउ मेनी राउंड्स यू आर चैंटिंग, हु आर चैंटिंग लेस देन 4 राउंड्स यू कम टू द स्टैंडर्ड ऑफ 4 राउंड्स, एंड हु आर चैंटिंग 4 राउंड्स यू शुड कम एटलीस्ट टू स्टैंडर्ड ऑफ 8 राउंड्स, हु आर चैंटिंग 8 राउंड्स शुड कम टू स्टैंडर्ड ऑफ 16 राउंड्स. दैट इज द बेसिक क्राइटेरिया. स्लोली एंड ग्रेजुअली यू इंक्रीज योर राउंड्स, ओके. दैट इज हाउ यू कैन कनेक्ट विद कृष्णा. देन यू कैन एक्सपीरियंस द हायर टेस्ट. देन यू डोंट वॉन्ट टू गो एंड सर्च फॉर द सेम टेस्ट इन डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स. एक्स्ट्रा एंडेवर करने का जरूरत नहीं है, बिकॉज यू एक्सपीरियंस समथिंग हायर. सो नॉर्मल काम करके भी आदमी, नॉर्मल चीजें रह के भी यू कैन बी वेरी हैप्पी. नो नीड टू डू सम एक्स्ट्रा स्ट्रगल फॉर एनीथिंग. ठीक है, सो लेट्स चैंट नाउ 2 राउंड्स ऑफ हरे कृष्ण महामंत्र एवरी वन, एंड देन आफ्टर दैट यू कैन गिव अ सेकेंड अटेंडेंस एंड आई विल हैव सम क्विक अनाउंसमेंट फॉर 1 मिनट आफ्टर दैट एंड देन यू कैन लीव. ओके, सो एवरी वन प्लीज सिट इन अ प्लेस वेर देर इज नो डिस्टर्बेंस, अनम्यूट योर सेल्फ, take your chanting beads and we'll chant now. Okay, Hare Krishna.